Assalamu alaikum everyone. Life is not a problem to be solved, but a reality to be experienced. मैं आपके लिए लाया हूँ बेसिक वेंटिलेटर कोर्स, जिसमें वेंटिलेटर कोर्स को बेसिक लेवल पर प्रेजेंट किया जाएगा। आई होप your concept clear when you see my videos। मैंने YouTube पर बहुत सर्च किया इस टॉपिक को, ताकि जो कि बहुत ही एडवांस लेवल की वीडियोस को समझना इजी नहीं था सच तो, लेकिन जब तक आपको इस टॉपिक के रिलेटेड बेसिक नॉलेज नहीं तो आप इसको समझ नहीं पाएंगे। मैं आपके लिए लाया हूँ बेसिक वेंटिलेटर को, जिसमें बेसिक नॉलेज से स्टार्ट करूँगा ताकि आपको एडवांस लेवल की तरफ जब लेके जाना पड़े तो आपको समझने में आसानी हो। और इसमें मैं आपको हर टॉपिक के एंड में उस टॉपिक के रिलेटेड एग्जाम्पल को भी एक्सप्लेन करूँगा, ताकि उस टॉपिक के रिलेटेड आपकी कंफ्यूजन दूर रहे। और आप भी प्रैक्टिस कीजिए। अगर समझ ना आए तो कमेंट बॉक्स में आप क्वेश्चन कर सकते हैं। अगर आपको इस टॉपिक के रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूँगा कि आप तक सही इंफॉर्मेशन दे सकूं। और मैं इस बेसिक वेंटिलेटर कोर्स को 10 से 11 वीडियोस में कंप्लीट करूंगा, ताकि हम एडवांस वेंटिलेटर कोर्स की तरफ मूव कर सकें। मैं जस्ट ये बेसिक वेंटिलेटर कोर्स जस्ट एक रिव्यू के लिए दे रहा हूँ, क्योंकि आपको बेसिक नॉलेज पता है कि रिस्पायरेशन क्या है और वेंटिलेशन क्या है। मैं जस्ट इसमें आपको एक जस्ट ओवरव्यू दूंगा, और वेंटिलेटर के रिलेटेड कुछ इंफॉर्मेशन होगी, जैसे उसके मोड्स होते हैं, कंट्रोल मोड, प्रेशर मोड, वॉल्यूम कंट्रोल मोड, उसके रिलेटेड आपको डिस्कस किया जाएगा। और ग्राफ में भी रिप्रेजेंट करूंगा उसको, ताकि आपको एडवांस लेवल के जब हम कोर्स में जाएं वेंटिलेटर के, तो आपको उन मोड्स का आसानी से पता हो। रिस्पायरेशन में दो ट्रैक होते हैं, एक अपर होता है रिस्पायरेटर, दूसरा होता है लोअर रिस्पायरेटरी ट्रैक। इसको हम आगे एक डायग्राम की मदद से डिटेल से डिस्कस करेंगे। कहता है ऑक्सीजनेशन एंड वेंटिलेशन। ऑक्सीजनेशन क्या होता है? इसमें हम गेटिंग ऑक्सीजन इन द बॉडी, यानी कि हम ऑक्सीजन को बॉडी में लेकर जाना, उसे हम कहते हैं ऑक्सीजनेशन। और वेंटिलेशन का मतलब होता है कि रिमूव करना CO2 फ्रॉम द बॉडी, यानी कि हमने जो हम कार्बन डाइऑक्साइड अपनी बॉडी से एक्सहेल करते हैं, वही काम वेंटिलेशन का होता है। यानी कि वेंटिलेशन क्या करता है? वो भी रिमूव करता है CO2 को फ्रॉम द बॉडी। अच्छा जी, अब है कंसेप्ट ऑफ पार्शियल प्रेशर। अब मतलब जो टोटल प्रेशर है इन एटमोसफेयर, तो वो हमारे पास होता है 760 मिलीमीटर मरकरी। और इसी तरह अगर हम एटमॉस्फेयर की बात करें तो उसमें जो गैसेस होती हैं वो ये तमाम है, मतलब इसमें नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और इनर्ट गैसेस होती हैं। अब इनकी जो परसेंटेज है वो ये है कि नाइट्रोजन कितनी होती है? वो होती है 78%। अगर हम उसको प्रेशर में मापें तो वो हमारे पास होगी, क्योंकि टोटल हमारे पास है 760, और इसका जब हम 78% प्रेशर यानी कि प्रेशर निकालेंगे, प्रेशर की वैल्यू निकालेंगे, वो हमारे पास बन जाएगी 600। और इसी तरह ऑक्सीजन की वैल्यू है टोटल यानी कि एटमॉस्फेयर में 21%। अगर प्रेशर के हिसाब से
मेजर करते हैं तो हमारे पास उसकी आती है 159 मिलीमीटर मरकरी। और इस तरह जो बाकी गैसेज हैं वो हमारे पास हैं 0.3%। FiO2 मीन्स फ्रैक्शन ऑफ ऑक्सीजन इन इंस्पायर्ड एयर, यानी कि जो हम इंस्पायर करते हैं एयर को, उस ऑक्सीजन की जो फ्रैक्शन होती है उसे हम कहते हैं FiO2, यानी कि एक्सप्रेस वैल्यू। हम इसकी वैल्यू को एक्सप्रेस करते हैं मैथमेटिकली पॉइंट में। जैसे हमारे पास एटमॉस्फेयर में कितनी ऑक्सीजन थी, वो थी 21%। अगर अब हम इसको एक्सप्रेस करेंगे FiO2 को मैथमेटिकली तो हमारे पास आएगी 0.21, और जबकि हमारे पास इसकी जो प्रेशर वैल्यू है वो है 159 मिलीमीटर मरकरी। वह PaO2 यानी कि ऑक्सीजन का जो पार्शियल प्रेशर है। अब जो स्मॉल a और इस तरफ है हमारे पास P कैपिटल O2, यानी कि ये भी ऑक्सीजन है, ये भी ऑक्सीजन, लेकिन प्रेशर का फ़र्क है कि प्रेशर यहाँ पर किस चीज़ का फाइंड आउट करना है और यहाँ पर कौन सी। अब यहाँ पे है स्मॉल ए का मतलब है आर्टीरियल ब्लड, यानी कि जो हम आर्टीरियल ब्लड में ऑक्सीजन की प्रेशर की वैल्यू को फाइंड आउट करते हैं, तो इससे हम उसको हम जाहिर करते हैं कि PaO2। और जबकि एलोलाई कैपिटल ए का मतलब है कि एलोलाई, तो यहाँ पे होगा कि भाई ऑक्सीजन की जो वैल्यू है प्रेशर वैल्यू, तो वो एलोलाई में कितनी है। तो मीन्स यानी कि पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन इन आर्टीरियल ब्लड, और इस तरह ए का है कि भाई पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन इन एलोलाई। और जबकि हमारे पास जो आर्टीरियल ब्लड में जो प्रेशर की वैल्यू वो है 90 mmHg, और इसी तरह हमारे पास जो एलोलाई का है वो 99 मिलीमीटर Hg है। ABG नॉर्मल बेसिस को हम की मदद से हम ये कैलकुलेट करेंगे कि कौन से पेशेंट को ऑक्सीजनेशन की ज़रूरत है और कौन से पेशेंट को वेंटिलेशन की ज़रूरत है। तो जब क्योंकि हम जानते हैं, जैसे कि मैंने पीछे बताया आपको, कि ऑक्सीजनेशन क्या है और वेंटिलेशन। ऑक्सीजनेशन यानी कि गेटिंग ऑक्सीजन इन द बॉडी, और जबकि हमारे पास जो वेंटिलेशन होता है वो मींस रिमूव CO2 फ्रॉम बॉडी, यानी ऑक्सीजन का मतलब होता है कि जो हम सांस ले रहे हैं अपनी बॉडी में, और जबकि वेंटिलेशन का मतलब होता है कि हमने कार्बन डाइऑक्साइड को बॉडी से बाहर रिमूव किया। तो हम इसमें रिस्पिरेटरी ट्रैक को फॉलो करेंगे कि रिस्पिरेशन किस तरह से हो रही है। तो इसमें हमारे पास दो ट्रैक होते हैं, एक होता है अपर रिस्पिरेटरी ट्रैक, दूसरा होता है लोअर रिस्पिरेटरी ट्रैक। तो हम डायग्राम की तरफ जाते हैं तो इसमें देखते हैं कि अपर कौन सा है। तो अपर रिस्पिरेटरी ट्रैक के 3 पॉइंट्स हैं। एक हमारे पास है नेजल कैविटी, और दूसरा हमारे पास होता है फेरिंग्स, और तीसरा लैरिंग्स। अब चूँकि नेजल कैविटी हमारा पहला पार्ट है, जैसे ही हम सांस लेते हैं, सांस लेने के दौरान क्या होता है कि हम ऑक्सीजन यानी हवा को अपने अंदर लेते हैं। तो ऑक्सीजन यानी कि हमारे पास क्या होती है एटमॉस्फेयर में 21% होती है, और अगर हम प्रेशर के हिसाब से देखें तो हमारे पास होती है 159 mmHg। तो जैसे ही हम इसको इनहेल करते हैं अपने अंदर, यानी कि इसको हम सांस के तौर पर लेते हैं, यानी कि जब हम एक नॉर्मल सांस ले रहे होते हैं तो हम दरअसल ऑक्सीजन को भी यानी कि हवा को अंदर ले रहे होते। तो इसमें हम तो ये हमारे पास क्या होता है नेजल कैविटी से इंटर होते हैं। तो नेजल कैविटी क्या करते हैं, नेजल कैविटी का भी आगे प्रोसीजर है जो वार्म कर रहा होता है, हवा को वार्म करती है और क्लीन करते हैं एंड ह्यूमिडिफाइड करता है। और जैसे यानी कि हवा यानी एयर इंटर होती है नेजल कैविटी से इंटर होकर फेरिंग्स की तरफ आती है। तो फेरिंग्स क्या करता है, फेरिंग्स आगे शेड का देता है रीजन में, एक होता है रिस्पिरेटरी सिस्टम, दूसरा होता है डाइजेस्टिव सिस्टम। तो लिविंग द फेरिंग्स एयर इंटर द लैरिंग्स, जैसे यानी कि फेरिंग्स लीव करती है ये लैरिंग्स की तरफ। तो यहाँ पर जो हमारा एयरवे का जो एयरवे होता है वहाँ पर हमारा जो ऑक्सीजन है वो हमारे पास कितनी थी एटमॉस्फेयर में थी 159। जैसे हमने इंटर की नेजल कैविटी में तो हमारे पास उसने क्या किया, नेजल कैविटी ने वार्म किया, क्लीन किया, ह्यूमिडिफाइड किया, और ह्यूमिडिफाइड करने के बाद उसने जैसे ही हमारे लैरिंग्स में इंटर किया तो लैरिंग्स में आने के बाद एयरवे में वो उसकी जो वैल्यू थी वो 159 से 149 mmHg हो रह गई। और उसके बाद जैसे लैरिंग्स का आगे लैरिंग्स क्या है, लैरिंग्स में वेयर 2 पेयर्स ऑफ लिगामेंट्स, यानी कि हमारे पास 2 पेयर्स होते हैं ऑफ लिगामेंट। ये हमारे पास 2 पेयर्स है, एक हमारे पास है वेस्टिबुलर फोल्ड, दूसरा होता है जो हम वोकल फोल्ड कहते हैं। टू गैदर with the mucus conveying them from the
vestibular and vocal fold. These folds help prevent foreign particles include food from entering the lower respiratory system. जैसे ही एयर लेयरिंग से इंटर होकर ट्रीकी की तरफ आते तो ट्रीकिया एक 10 से 12 सेंटीमीटर लॉन्ग ट्यूब होती है जो एक सी शेप कार्टिलेज की एक शेप बनाती है, यानी कि एक सी शेप की एक कार्टिलेज होती है और ये मेंटेन रखती है ओपन, यानी कि ये इसका काम क्या होता है, ये मेंटेन रखती है ओपन पैसेज वे टू एंड फ्रॉम लंग्स, यानी कि और इसके अलावा इसको ट्रेकिया डिवाइडेड इनटू टू प्राइमरी ब्रोंकी, यानी कि जो ट्रेकिया है एक इस तरफ ब्रोंकी होता है, प्राइमरी ब्रोंकी में डिवाइड हो जाती है और एक दूसरे लंग में, यानी कि हमारे पास दो लंग्स होते हैं और उन दोनों को अलग अलग यानी कि प्राइमरी ब्रोंकी में इसको डिवाइड कर दिया जाता है। बस अब चूँकि हमारा फेरिंग्स में क्या था, जैसे हमारी ऑक्सीजन यहाँ पर ह्यूमिडिफाइड यानी कि वार्म और क्लीन होकर फेरिंग्स में 149 mmHg थी, तो यहाँ पर ट्रेकिया तक आते हैं। ट्रेकिया ने क्या किया, ट्रेकिया भी ह्यूमिडिफाइड करता है एयर को, जो हम सांस इनहेल के तौर पर ले रहे होते हैं, तो इससे हमारा प्रेशर कितना आ जाता है, हमारा प्रेशर आ जाता है यहाँ पे 110 mmHg, यानी कि ह्यूमिडिफाइड करने के आफ्टर ह्यूमिडिफाइड इंटर द लंग्स ब्रोंकी, यानी कि मीन्स इंटर द लंग्स, यानी कि जो लंग्स के अंदर इंटर हो रही हो तो हम कहते हैं ब्रोंकी। जैसे हमारे पास ये था, यानी कि ट्रीकिया कितने में डिवाइड हो रहा था, दो में, यानी कि दो प्राइमरी ब्रोंकी में डिवाइड हो रहा था, तो एक ब्रोंकी हमारा लेफ्ट से लंग्स में चला गया, दूसरा ब्रोंकी हमारा राइट लंग्स में चला गया, तो इंटर द लंग्स डिवाइडेड इनटू स्मॉलर एंड स्मॉलर ब्रोंकी एंड अल्टीमेटली इनटू टर्मिनल ब्रोंकिस एंड रिस्पायरेटरी ब्रोंकी। टर्मिनल ब्रोंकी क्या है और रिस्पायरेटरी ब्रोंकी क्या है? रिस्पायरेटरी ब्रोंकी जिसमें हम गैस एक्सचेंज कर सकते हैं, जबकि टर्मिनल ब्रोंक्यूल्स में हम गैस एक्सचेंज नहीं हो सकता। अब रिस्पायरेटरी ब्रोंकी ओपन होती है इन एल्वोलाई। एल्वोलाई क्या है? एल्वोलाई यानी कि जहाँ पर हम गैस एक्सचेंज हो रही होती है, और ये शेप ऑफ सेक यानी कि गुच्छनुमा शक्ल के होते हैं। जैसे आपने देखा होगा, हम बेर लेते हैं तो बेरों को उन्होंने एक जालीनुमा थैली में बंद किया होता है, तो वो भी इसी तरह हमारी जो एल्वोलाई होती है वो भी एक गुच्छनुमा शक्ल की होती हैं, जो एक पतली सी वाल्व की तरह होते हैं। उनकी जो वाल्व होती है वो बहुत ही ब्रीक होती है, पतली होती है, जिस तरह यानी कि कैपिलरीज की भी वाल्व होती है वो भी पतली होती है, और ये कैपिलरीज क्या काम करते हैं, वो भी गैस एक्सचेंज कर रही होती हैं, और इन दोनों के दरमियान क्या होता है, एल्वोलाई और कैपिलरीज के दरमियान फ्लूइड होता है, जिनसे ऑक्सीजन और CO2 क्रॉस करके जल्दी से चली जाती है। ऑक्सीजन ट्रेकिया से प्राइमरी ब्रोंकी से ब्रोंक्यूल्स में जब इंटर होती हैं, तो एल्वोलाई यानी कि जब ये में इंटर होती है तो वहाँ पर इनका जो प्रेशर होता है वो रह जाता है हमारे पास 99 mmHg, और आर्टेरियल ब्लड में यानी कि ऑक्सीजन की वैल्यू जो होती है वो 19 mmHg होती है, जिसको हम एक नॉर्मल वैल्यू यानी कि फ़र्ज़ कर लेते हैं कि हमारे पास जो नॉर्मल वैल्यू होती है ब्लड में वो होते हैं 90 से 100, जो हम यहाँ से इसको PA स्मॉल O2 लिखते हैं, जो कि 90 से 100 mmHg होती है। और हमारे पास जो आई थी वो थी यानी कि एल्वोलाई में कितनी थी, एल्वियोलाई में हमारी थी 99 mmHg, तो हमारे पास इसकी जो वैल्यू होगी नॉर्मल वो होगी 100 to 110 mmHg। और जैसे ही हमारे पास जो टिश्यूज़ में जो हमारे पास जो ऑक्सीजन होती है उसकी जो वैल्यू होती है वो होती है हमारे पास प्रेशर में 33 mmHg, और जो माइटोकॉन्ड्रिया यानी कि हर सेल के जो माइटोकॉन्ड्रिया होते हैं उनमें जो ऑक्सीजन की जो वैल्यू होती है वो होती है 5 mmHg। सॉल्व करने की तो इसमें हमारे पास जो pH वैल्यू है वो हमारे पास है 7.32 जो हमें गिवन दी गई है, और इससे हमारे पास P स्मॉल O2 यानी कि हमारे पास जो आर्टीरियल ब्लड में जो उसकी जो नॉर्मल वैल्यू होती है वो होती है हमारे पास, वैसे जो हमने लास्ट टाइम पढ़ा था वो थी हमारे पास 90 to 100, तो जो वैल्यू वहाँ पे दी गई है
जो हमारे पास है 90 to 100, वो हमारे पास एक रूम एयर यानी कि हमारे पास जो एक नॉर्मल वैल्यू होती है वो है हमारे पास। तो हमारे पास यहाँ पे है PCO2 यानी कि हमारे पास जो कार्बन डाइऑक्साइड का जो प्रेशर वो हमारे पास कितना है 55। जो अगर हम देखें तो हमारे पास जो नॉर्मल वैल्यू है वो हमारे पास होती है 35 to 45। अब चूँकि ये वैल्यू क्या है हमारे पास इंक्रीज है, वो PaO2 हमारे पास क्या है वो नॉर्मल वैल्यू के बिल्कुल बराबर है, इक्वल है। अब हमारे पास HCO3 जो है 26 और हीमोग्लोबिन H भी है हमारे पास 14। और इसमें हम दूसरे एग्जांपल को देखते हैं। इसमें हमारे पास pH वैल्यू है 7.32 जो कि पहले एग्जांपल के बिल्कुल इक्वल है। अब है हमारे पास PaO2 यानी हमारे पास जो ऑक्सीजन की प्रेशर वैल्यू है वो हमारे पास है पर्शियन 16 यानी कि रूम एयर पर, यानी कि नॉर्मल वैल्यू हमारे पास क्या होती है हमारे पास इसमें 90 to 100। लेकिन यहाँ पर हमारे पास जो ऑक्सीजन की वैल्यू है वो मतलब कम है, यानी हमें यहाँ पर ऑक्सीजन की वैल्यू कम मिल रही है। तो हमारे पास PCO2 यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड की जो वैल्यू वो है 35 जो कि हमारी एक नॉर्मल वैल्यू के साथ इक्वल है, और HCO3 22 और इस तरह हीमोग्लोबिन 14। हम इन दोनों में हमने ये देखना है कि ऑक्सीजनेशन और वेंटिलेशन का यूज़ कहाँ पर किया जाता है। हम जानते हैं कि ऑक्सीजनेशन वहाँ यूज़ करेंगे जहाँ पर हमें ऑक्सीजन की कमी होगी, यानी कि हमने ऑक्सीजन को इंटर कर रहे होते हैं। अगर हमारे पास ऑक्सीजन कम है तो हमें ऑक्सीजनेशन की ज़रूरत होती है। और अगर हमारे पास कार्बन डाइऑक्साइड अगर हमारे मरीज़ के पेट में यानी कि मरीज़ के अंदर यानी कि जब हम वो सांस नहीं ले पा रहा होता, मतलब जब तक वो सांस ही नहीं ले पाएगा तो हमारे पास वो ऑक्सीजन को कार्बन डाइऑक्साइड को कैसे एक्सेल करेगा। तो जिस वजह से उसमें कार्बन डाइऑक्साइड जो होती है वो यानी कि इकट्ठी होती रहती है, यानी कि उसमें रिटेन होती रहती है। तो वो इस वजह से उसे वेंटिलेशन की ज़रूरत होती है। अब हम देखते हैं इनमें ऑक्सीजनेशन और वेंटिलेशन को कहाँ पर यूज़ किया जाता है। तो हमारे पास थी इसमें सिर्फ मेन चीज़ क्या है हमारे पास है PCO2 क्या है इसमें ज़्यादा है। मतलब इसमें हमने क्या करना है, जब CO2 ज़्यादा होगी तो हम क्या करेंगे वेंटिलेशन की मदद से रिमूव करेंगे। क्योंकि वेंटिलेशन का काम क्या है वो रिमूव करता है CO2 फ्रॉम द बॉडी। और इसमें हम क्या करेंगे, इसमें हमारा वेंटिलेशन का यूज़ किया जाएगा। जबकि हमारे पास जो O2 है वो है 90 जो कि इक्वल है हमारे नॉर्मल वैल्यू के। तो इसमें हमें ऑक्सीजनेशन तो वो अपनी नॉर्मल सांस स्पॉन्टेनियस ब्रीथ लेना है, तो इस वजह से हमें यहाँ पर वेंटिलेशन की ज़रूरत होगी। और चूँकि हमारे पास दूसरे एग्जांपल में क्या है हमारे पास है इसमें ऑक्सीजन 60, मतलब इसमें वो मरीज़ पेशेंट जो है वो सांस बहुत ही रूम टेम्परेचर पर भी उसको सांस लेने में मुश्किल हो रही, मतलब वो बहुत ही मुश्किल से सांस को रिकवर कर रहा है। तो इसमें हमारे पास क्या होगा, हम ऑक्सीजनेशन का यूज़ करेंगे। क्यों, उसमें हम ऑक्सीजन के सिलेंडर को भी यूज़ कर सकते हैं, यानी कि किसी भी तरह से हमने उस ऑक्सीजन को देकर उसको ऑक्सीजनेशन का इस्तेमाल करेंगे।